अपना दुख किसी से ना कहो। आप लोग बड़ी गलती करते हैं, अपना दुख सबसे कह देते हैं। दुख तो आपका गुजर जाएगा, लेकिन आपने जो सबसे कहा वो लोग याद रखेंगे और समय समय पे आपके मजाक उड़ाएंगे। इसलिए क्यों किसी से कहें, क्यों किसी को अपनी पीड़ा बताएं। हमारे भाग्य का दुख हमें ही उठाना है, चाहे हंस के उठाना, चाहे कोई ना बांट लेगा आपका दुख दर्द। संपत्ति के उत्तराधिकारी बहुत होंगे, पर तुम्हारे पाप का उत्तराधिकारी कोई ना होगा। अपना दुख किसी से ना कहो, कहना है तो भगवान से।